तो आज आगरा में मैं आया था। यहाँ बहुजन समाज पार्टी के कई कार्यकर्ता आरपीआई में आ रहे और रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया एक जमाने में जब चरण सिंह की सरकार थी, उस सरकार में हाथी सिंबल पर हमारे 19 एमएलए चुनकर आई थी। और चरण सिंह जी जब सीएम थे तब हमारे 4 मंत्री मतलब उनके मंत्रिमंडल में थे। दिल्ली का जो मेयर था वो आरपीआई का था उस जमाने में, और पंजाब हरियाणा में भी आरपीआई के मंत्री हुआ करते थे। लेकिन बाद में बीपी मौर्य, रामधन, संगबरी, गौतम, ये जो नेता थे, उन्होंने कांग्रेस में एंट्री करने के बाद यहाँ यूपी में और नॉर्थ इंडिया में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का डाउनफॉल हो गया। और बाद में 84 में बहुजन समाज पार्टी यहाँ आई और बहुजन समाज पार्टी ने रिपब्लिकन पार्टी के सब लोग या मैक्सिमम जो लोग हैं वोटर्स है वो अपनी साथ जुटाने में कांशीराम जी को बहुत बड़ा सफलता मिली। तो अभी मुझे वातावरण दिख रहा है कि बहुजन समाज पार्टी पर बहुत सारे लोग नाराज होते जा रहे हैं। मायावती पर भी लोग नाराज हो रहे हैं। अरे आके आप बैठो ना जरा, बैठो आप, बैठो नहीं इधर, कुर्सी ले लो ना, इधर आ जाओ इधर, चलो आप थोड़ा पीछे बैठो। मतलब मायावती पर और बहुजन समाज पार्टी पर बहुत सारे लोग नाराज होते जा रहे हैं। और आपने देखा है कि 2014 के चुनाव में बीजेपी और अपना दल के 73 लोग चुनकर आए और बीएसपी का एक भी एमपी चुनकर आया नहीं। समाजवादी पार्टी के 5 लोग ही चुनकर आए, कांग्रेस के 2 चुनकर आए थे। तो माहौल बदलता जा रहा है और मुझे नरेंद्र मोदी जी ने दूसरी बार आरपीआई को मंत्रिमंडल में मौका देने के बाद पूरे उत्तर प्रदेश में थोड़ी अच्छी हलचल है और बहुत सारे लोग मुझे बुला रहे हैं, आरपीआई में आ रहे हैं। जिस तरह हमारे गौतम, क्या अपना नाम, अपना अखिलेश नाम, अजय सिंह, हाँ अजय सिंह गौतम जी, वो राज्य मंत्री का दर्जा उनको तो था और वो भी बहुजन समाज पार्टी में काम करते थे, तो वो भी हमारे आरपीआई में आए हैं। आज क्या नाम भी देना चाहिए, इधर कौन लाता है, इधर कौन लोग हैं? अजीत गौतम जी, हाँ अजीत गौतम जी, जाटो महासभा। हाँ, अजीत गौतम जी जो बहुजन समाज पार्टी के क्या थे, जिला कोऑर्डिनेटर, जिला के कोऑर्डिनेटर थे। और ये जाटो समाज के उपाध्यक्ष हैं। हाँ, तो वो ठीक है, वो सब लिस्ट आपने रखनी चाहिए ना, कौन पार्टी में आ रहे। ठीक बात है। तो यहाँ बहुत सारे लोग बहुजन समाज पार्टी के आरपीआई में आ रहे, इसीलिए आज यहाँ फंक्शन रखा है। कमल सिंह मथुरिया जी मंडल में थे। कमल सिंह मथुरिया और दूसरे हमारे भीम सेना के क्या नाम है तुम्हारा? हाँ, नरेंद्र गजेंद्र मान जो है, तो इनकी भीम सेना है और वो भी बाबा साहब मिशन का काम करता है। पूरे उत्तर भारत में उनका तो संगठन है, वो भी हमारी पार्टी में आया है। तो इसी तरह मतलब बहुत सारे लोग पार्टी में आ रहे हैं। हमारी राखी सावंत जी जो फिल्म में काम करने वाली फिल्म एक्टर भी है और 6-7 साल पहले वो हमारी पार्टी में आई और उनको हमने महिला विंग का ऑल इंडिया का वर्किंग प्रेसिडेंट बनाया है। हमारे मोहन पाटिल जी है जो भोपाल में रहते हैं, जो हमारे पार्टी के महामंत्री है। राहुल अंबावडेकर जी है जो हमारे ऑल इंडिया के सेक्रेटरी है, जो कानपुर में रहते हैं। हाँ, और हमारा गुप्ता जी, बीके गुप्ता जी है, ये यहाँ रहते हैं। और दूसरे हमारे मानवेंद्र खुराना जी है जो मतलब लखवेंद्र का खुराना जी है, मतलब इनका नाम है लखवेंद्र का खुराना और हमको बीएसपी को हराना। बहुत बढ़िया। तो ये मतलब वहाँ ये प्रॉपर सारंगपुर के रहने वाले हैं और वहाँ इनका इंजीनियरिंग का कॉलेज है और मुंबई में वो रहते हैं। और वो इस्कॉन जो टेम्पल है उसके जो वर्ल्ड में जो टेम्पल 350 कितने टेम्पल 870 टेम्पल है उसके वो अध्यक्ष है। और
वहाँ जुहू में, मुंबई में अमिताभ बच्चन के घर के बाजू में रहते हैं। तो इसी तरह मतलब अब बहुत सारे जाति के लोग रिपब्लिकन पार्टी में, अलग अलग जाति के लोग पार्टी में आ रहे हैं। तो इसीलिए आज एक समारोह यहाँ रखा गया था। मैं मंत्री बनने के कारण हमारे सम्मान का भी प्रोग्राम रखा गया है और बहुत सारे लोग आरपीआई में प्रवेश कर रहे हैं। और आगरा जो मंडल है या आगरा जो जिला आगरा है, ये हमारा अम्बेडकरी मूवमेंट का बहुत बड़ा सेंटर रहा है। और यहाँ ताजमहल भी है। ये अजूब ताजमहल एक दुनिया का 7वां अजूब है। और आप 8वां अजूबा और मैं 9वां। और दूसरा फिर ये है कि और दूसरा एक अजूब होने वाला है कि बहुजन समाज पार्टी के बहुत सारे लोग आरपीआई में आने वाले हैं। इसी तरह मुझे लगता है कि मैंने मायावती जी को अपील किया था कि मायावती ने एनडीए का सपोर्ट करना चाहिए, बीजेपी का सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन मायावती गई समाजवादी पार्टी के साथ और अभी बोल रही है कि भाई समाजवादी पार्टी का वोट उनको मिला नहीं। लेकिन मेरा कहना यह है कि समाजवादी पार्टी का वोट मिला, इसीलिए 10 एमपी आपकी चुनकर आए और आपका वोट समाजवादी को मिला नहीं, इसीलिए उनके 5 के 5 ही रह गए, उनमें कोई बढ़ोतरी हुई नहीं। और बीजेपी ने तो मतलब 62 का आंकड़ा पार किया। मतलब इतना बोल रहे थे कि इनके 10-20 आएंगे, लेकिन 62 बीजेपी के और 3 नहीं तो 2 अपना दल के। इसी तरह 64 लोग एनडीए ने यहाँ यूपी में चुनकर लाए हैं। तो मुझे लगता है कि माहौल बदलता जा रहा है। मोदी जी के फेवर में पूरी जनता आ रही है। और अभी आपने देखा है कि 370 का जो कलम था, इतनी हिम्मत कांग्रेस वालों में तो नहीं थी और डेयरिंग इतना कांग्रेस में कभी तो नहीं था। लेकिन हम बोलते थे कि भाई कश्मीर, जम्मू कश्मीर हमारा भारत का अविभाज्य घटक है, वहाँ झंडा अलग क्यों उधर का? वहाँ के डेवलपमेंट के लिए वहाँ कोई आदमी नहीं जा सकता है, कोई ज़मीन नहीं खरीद कर सकता है, अपना धंधा नहीं वहाँ डाल सकता है। इसीलिए वहाँ आतंकवाद बढ़ा और बहुत सारे नौजवान लोग बेरोजगारी के कारण आतंकवादी एक्टिविटी में चले गए और वहाँ आर्मी को कोई अधिकार नहीं था। तो आर्मी पर पथराव करना, पुलिस पर पथराव करना या